हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दो चार जब देख रहे हैं मैं चंटन गियर सिंह इंग्लिश। फ्रेंड्स, आपको मैं दिखाना है मिनी फ़ैन एयर कंडीशनिंग की अनबॉक्सिंग। फ्रेंड्स, ये एक मिनी फ़ैन है जो आपको मिनी माने जैसे कि छोटा फ़ैन है, ज़्यादा आपको एयर प्रोवाइड नहीं करता। फ्रेंड्स, जैसे आप लैपटॉप चला रहे हैं, आप स्टडी कर रहे हैं, आप कोई अपना काम कर रहे हैं जो आप अकेले बैठ के कर रहे हैं, फ्रेंड्स उसमें आपको साइड में रखे आपको उस टाइप की एयर प्रोवाइड देता है फ्रेंड्स। और ये सिंपल सा है फ्रेंड्स। इसकी कॉस्ट है लगभग 308 रुपीज़, जो मैंने पेटीएम से ऑर्डर किया था। फिर फ्रेंड्स ये मिला है। फ्रेंड्स, मैं आपको इसकी कोई अनबॉक्सिंग दिखाना है। सो फ्रेंड्स, लेट्स गेट स्टार्ट। फ्रेंड्स, ये श्री मिनी एयर कंडीशनिंग। फ्रेंड्स, इसको अभी हम खोलेंगे तो आपको ऐसा नहीं मिलेगा फ्रेंड्स, से फुल पैकिंग भी मिलता है। फ्रेंड्स, मैंने आपको इसे पहले ही खोल चुका था फ्रेंड्स, उसके कारण ये अभी मुझे ऐसा मिला। फ्रेंड्स, मैं इसे पूरा खोल के आपको दिखाता हूँ कुछ सेकेंड्स में। फ्रेंड्स, ये हमारा श्री मिनी एयर कंडीशनिंग फैन। फ्रेंड्स, इसके अंदर एक टर्बाइन टाइप का मोटर दिया गया है। फ्रेंड्स, साइड से ऐसा दिखता है। फ्रेंड्स, लुक अच्छा है इसका, लेकिन स्मॉल लुक है और वेट बहुत हल्का है फ्रेंड्स, से ज़्यादा भारी नहीं है। फ्रेंड्स, स्विच बटन इसमें दिया गया आपको, और फिर पीछे से आप देखते हैं आप इसे रन कैसे करेंगे। फ्रेंड्स, आपको इसमें दो ऑप्शन मिलते हैं। एक आप चार्जर से लगा के रन कर सकते हैं, दूसरा आपको इसमें आपको सेल का ऑप्शन दिया गया है, तो आप सेल से ओपन करके आप 3AA के सेल यूज़ करेंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे 3A लिखा होगा, लेकिन आपको 2A वाले यूज़ करना है फ्रेंड्स। एक से मिस्टेक हो गई है फ्रेंड्स। आपको 308 रुपीज़ में आपको पेटीएम में अवेलेबल आपको मिलता है। वो भी कुछ सेलर्स आपको इसको महंगा देते हैं, लेकिन कुछ सेलर्स आपको इसमें अच्छा सस्ता रेट दे देंगे फ्रेंड्स। ये ऐसा चलता है फ्रेंड्स। अदरवाइज़ हमको इसमें साथ में कुछ दो चीज़ मिलती है फ्रेंड्स। यहाँ पर आप सोच रहे होंगे यहाँ पे आपको क्या दिया गया है, ड्रॉवर टाइप का। फ्रेंड्स, अगर आप इसे खोलेंगे तो वो यहाँ पे एक वाटर रखने का दिया गया। फ्रेंड्स, अगर आप इसे देखना चाहेंगे तो फिर मैं आप इसे दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। ये ऐसा है कुछ इस टाइप का। फ्रेंड्स, इसके अंदर ये डाटा केबल आपको चार्जर इनपुट टाइप का कुछ मिलता है, जो पीस की पिन अलग है, जो आपको सिंपल चार्जर भी मिलती है फ्रेंड्स। अच्छे से पैक करके आया था। और इसके अंदर आपको बीट्स मिलते हैं। इसके अंदर फ्रेंड्स आपको इसके अंदर फ्रेग्रेंस बीट्स मिलते हैं। और फ्रेंड्स इसमें आप 500 ml वाटर भरिए। और फ्रेंड्स, एक बहुत ही मैंने इनने गलती कर दी कि फ्रेंड्स अंदर इनने सिर्फ सिंपल तार टाइप का दी फ्रेंड्स। अगर इनमें सर्किट्स में पानी लग गया तो इसमें हम पता ही नहीं क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स। अब मैं इसको आपको रन करके दिखाऊंगा। सो फ्रेंड्स, मैं बगैर वाटर के आपको इसे रन करके दिखाऊंगा फ्रेंड्स। मैं आपको इस सिंपल चार्जर से इसे रन करके फ्रेंड्स, सिंपल 5 वोल्ट्स का चार्जर है, सिंपल चार्जर है फ्रेंड्स। मैं आपको इसे रन करके दिखाता हूँ, उसके लिए 2 मिनट के लिए वीडियो पॉज करते हैं। सो फ्रेंड्स, मैंने सब कुछ सेट कर लिया फ्रेंड्स। देख सकते हैं अभी मेरा चार्जर भी स्टार्ट हो गया है। अभी इसको हम यहाँ पर रख दें। फिर इसके बाद अभी मैं आपको इसका दिखाने वाला हूँ कि आप इसे कैसे चलाएंगे फ्रेंड्स। चार्जर इनपुट आपको इसका पीछे दिया गया है फ्रेंड्स। इसमें 5 ml वाटर ऐड करके भी आप इसे चला सकते हैं। अभी इसे हम यहाँ इनपुट करेंगे और फ्रेंड्स अब हम इसे चलाएंगे फ्रेंड्स। चार्जर भी आपका देख सकते हो चालू हो गया, स्टार्ट सब कुछ चालू हो गया फ्रेंड्स। और अब मैं इसे आपको चला के दिखाने वाला हूँ कि रन कैसा करता है और ये कैसा आप मेरे ओपिनियन से आपको कैसा चलेगा फ्रेंड्स। देख सकते हो अंदर का इसका वाटर का जो था वो स्टार्ट हो गया फ्रेंड्स। ये हवा तो अच्छी दे रहा है, लेकिन फ्रेंड्स ये सिर्फ ज़्यादा सूटेबल नहीं, सिर्फ एक कोई हवा देख सकता है ठीक से। और फ्रेंड्स, इसमें आप सेल से भी चला सकते हैं, वाटर भी ऐड कर सकते हैं, फ्रेग्रेंस भी डाल सकते, खुशबू यानी कि फ्रेग्रेंस है तो आपको अच्छी फ्रेग्रेंस देगा। और फिर ये ऐसा चलता है फ्रेंड्स, जैसे कि अगर आप स्टडी या फिर लैपटॉप चला रहे, जैसे ऑफिस के काम करना पड़ता है लोगों को फ्रेंड्स, तो उसके कारण उसके लिए आपको ये ठीक है फ्रेंड्स। अगर इसकी कॉस्ट अगर ये 500 कितने का रहता तो फ्रेंड्स इसका रेट कुछ अच्छा नहीं था, लेकिन ये मुझे 300 कितने में मिला, तो फिर उसके हिसाब से मुझे ठीक लगा। और फ्रेंड्स, आप ये ऐसा चलेगा। और मैंने आपको इसकी कोई अनबॉक्सिंग दिखाई, और ये इसको आप लेवल सेट कर सकते हैं। आपको लेवल सेट करने का दिया गया है। नीचे भी आप एक को रख सकते हैं, एक ऊपर भी रख सकते हैं। और देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये मोटर ऐसे रन कर रही है, साइड से आपको ऐसा लुक दिखता है। एंड फ्रेंड्स, ये ऐसा है। सो थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग टेक्निकल इंग्लिश। प्लीज सब्सक्राइब एंड शेयर आवर चैनल। थैंक्स।